इसके अंदर है एक पेट्रोल से चलने वाली बाइक। गाइज यार नॉर्मली स्प्लेंडर, डिलक्स और बहुत सी स्पोर्ट्स बाइक तो आपने रोड्स पर काफी ज्यादा देख ली होंगी, लेकिन आज हम आपको पेट्रोल से चलने वाली ही कुछ अजीब सी बाइक दिखाने वाले हैं। हम बाइक को जब तक रेडी करते हैं तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी में दबा देना, ठीक।